पुराना मन तो ये छोड़ दी। चिरैया मन लकड़ी चिरैया मन शिव केम जा काली लाई से गाली नहीं ना लाल भाजी हो परसों लाई से लाल भाजी तो रात का अंधेरी तो मैं लाई नहीं डाला रेटे है धोआ तभी के साले ले कम हो गए नहीं पाया माँ तो हुआ भला कर मत हो है करके ले खाता है। तब किसान मन के फायदा होना चाहिए। ते लगा हाथ तो नहीं है बोल कोनो लगा है ते घर फायदा होना चाहिए लगा हमारा घाटा है फायदा भले वाला हो एक खो ये माला तो ज्यादा हो शिकार बेगा जाना रे महिमा तो दादी आने दादी गए कहाँ नहीं जाना है तो दादा माँ के आने जाना रे जावन बात देखे अम्मा मांगू जर लोटर दो दादी बसरू लेक रे अरे दादी वो पाल लेक ना बाहर गली पर लेक गली पर अरे अंगिता कहाँ का जावन बात देखा तू तो तम जा तू धान कर गाल ले लेन ता जाही रे ये पालक से का मन दे सिखा के गल जही घूर जही का काम के ले तू रे गलगा भरा है नहीं घूरा भर कन फिरे घूर जे से का दते ना घूर से नहीं हमार घर अब कुछ नहीं कहा कुछ नहीं भाग भाजी कहां नहीं पैसा का मावा थला दू दिन के अंतिम में पैसा भी दे नहीं है देखा लगा अभी 1 रुपया नहीं महीना वाले ना वाले सब देही ना आज ले काम दो सर दादा आगे पे तो आगे नहीं बढ़ा थे एक दिन अभी कीमती अम्मा नहीं बता नहीं रे जा चाट नहीं कोई सोचते हैं सब मिठाई ओ ना दीदी के सोपे नगर डोकरी मीठे चीन है सुजान कई साल से देखा नहीं जाना नंजा पर काट दे दी सही डाले और साल सेने नहीं बनाए बनाए इनके लड्डू दो बोदासन के लड्डू नहीं लेके फिर है वाला के खाना हो गया एक किलो लौड़ा है संजा डाली वाला चाट खाना ले कांगू खाली दिन भर चुप रही से मेरा से पटर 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 दिन भर बोलते से खाती तो 10 सिनेमा डाल नहीं जाना
अब ये बेंद्रा नहीं पद होती तो कहाँ गा सब्जी उब्जी ले गलग नहीं लगती साले ला दोनों नहीं लगती वो का करबे ये बेंद्रा से ये कोई तो कहिया के एकदम खरखर कहिया हो गई तेल हेरे का तो ऊपर भर जा रही से जाओ फिर घुमाने पे वो तेल लावे दे संग बेटा एक डेढ़ी हाथ का दिखत है करने से का हो